ये चूहा मर चुका है दोस्तों। खत्म हो गया भैया मैटर। सभी जानवर इसे अंतिम बार देखने के लिए इकट्ठा हुए हैं। ये बिल्ला भी बहुत दुखी है। बहती हवा सा था वो। बिल्ले को वो दिन याद आ रहे हैं जब चूहा और बिल्ला मौज मस्ती करते थे। अच्छा। इस गम को भुलाने के लिए बिल्ला दारूबाज बन गया है और चूहे का सौतेला भाई कब्र खोद रहा है। ये सभी चूहे को चाहने वाले चूहे को देखने आए हैं। इधर चूहे की गर्लफ्रेंड का रो रो कर बुरा हाल है। याद तेरी आएगी, मुझको बड़ा सताएगी। ये सभी हरामजादे बिल्ले भी काफी दुखी हैं। लास्ट में ये बिल्ला चीज का आखिरी टुकड़ा कब्र पर रखता है और इतना प्यार देखकर चूहे की आत्मा खुशी खुशी ऊपर जाती है। अच्छा चलता हूँ, दुआओं में याद रखना।